नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और ई कुंजी चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मैं एक नेचुरोपैथी स्कॉलर हूं और आज मैं आपको बता रहा हूं एक ऐसा घरेलू नुस्खा जो सभी तरह की खांसी के लिए फायदेमंद है और एक दिन में ही अपना असर दिखा देता है। किसी भी तरह की खांसी हो जाए, उसके लिए सबसे बढ़िया दवा है तुलसी। तुलसी शरीर में फैले हुए विष यानी जहरीली चीजों को पूरी तरह खत्म करके शरीर से बाहर निकाल देती है। तुलसी का पेड़ तो भारत में लगभग सभी घरों में लगा हुआ मिल जाता है, तो आपको खांसी के लिए तुलसी को यूज करना है। इसके लिए आप तुलसी के मीडियम साइज के 7-8 पत्ते ले लीजिए। इन पत्तों को पहले अच्छी तरह धो लीजिए क्योंकि इन पर धूल मिट्टी और कई तरह की चीजें लगी हो सकती हैं। फिर तुलसी के इन पत्तों को आप ओखली में, या जिसे कुंडी भी कहते हैं, या साफ खुरदुरे पत्थर पर रगड़ लीजिए ताकि पत्ते पिस जाएं। अब इन पिसे हुए पत्तों को एक कटोरी में लेकर थोड़ा पानी मिला लीजिए ताकि तुलसी के इन पत्तों का रस निकल सके। अच्छी तरह मिलाने के बाद इसे छलनी से छान लीजिए। इस तरह तुलसी के इन पत्तों का रस निकल जाएगा, जो सब तरह की खांसी को खत्म करने की अचूक दवा है। तुलसी के पिसे हुए पत्तों को जो छलनी से छाने गए हैं, उनको काम में नहीं लेना है, आपको केवल इसका रस काम में लेना है। अब तुलसी के पत्तों के इस रस में आपको शहद मिलाना है। इसके लिए 1 चम्मच तुलसी के पत्तों का रस ले लीजिए। इसमें 1 चम्मच शहद अच्छी तरह मिला लीजिए। तुलसी शहद के मिक्सचर के रूप में आपकी खांसी की दवा बनकर तैयार है। इसे सुबह सुबह खाली पेट लेना सबसे अच्छा रहता है। इसे रोजाना सुबह लेना चाहिए। अगर खांसी बहुत ज्यादा हो और मिट नहीं रही हो तो फिर इसे शाम के समय भी ले सकते हैं। अगर छोटे बच्चों को खांसी हो तो आप इसकी आधी मात्रा या चौथाई मात्रा दे सकते हैं, यानी 3 साल तक के बच्चों को 1/4 चम्मच तुलसी के पत्तों का रस और 1/4 चम्मच शहद मिलाकर दे सकते हैं। इससे बड़े बच्चों को आधा चम्मच तुलसी के पत्तों का रस और आधा चम्मच शहद मिलाकर दे सकते हैं। एडल्ट्स को 1 चम्मच तुलसी के पत्तों का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर दे सकते हैं। इस तरह यह तुलसी शहद रोजाना लेने से एक दिन में ही खांसी का असर बहुत कम हो जाता है। 3 दिन में तो खांसी ठीक हो जाती है। अगर खांसी बहुत ज़्यादा सीवियर हो या बहुत ही ज़्यादा बढ़ी हुई हो या बहुत महीनों से चली आ रही हो तो हो सकता है कि 1-2 हफ्ते या उससे भी ज़्यादा समय लग जाए, लेकिन इससे वो सभी तरह की खांसी ठीक हो जाती है। इतना ही नहीं, तुलसी शहद का ये मिक्सचर खांसी के साथ साथ सभी तरह के जुकाम और बुखार को भी जड़ से खत्म कर देता है, यानी एक दवा से 3 बीमारियां एक साथ ठीक हो जाती हैं। तो दोस्तों, इस घरेलू नुस्खे को यूज कीजिए और अपनी पुरानी से पुरानी खांसी से भी छुटकारा पाइए। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा और आप इस वीडियो को अपने फेसबुक पर भी शेयर करेंगे ताकि आपकी हेल्प से आपके दोस्तों की भी कई हेल्थ प्रॉब्लम्स आसानी से सॉल्व हो सकें। दोस्तों, नीचे डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी बीमारियों के सरल घरेलू इलाज देखने के लिए लिंक्स दिए गए हैं। उन्हें क्लिक कीजिए और उनसे लाभ उठाइए। इसके अलावा आप भी किसी बीमारी का घरेलू इलाज जानने के लिए हमें इस वीडियो के कमेंट्स में लिख सकते हैं। हम उसे आप तक जरूर लाएंगे। ऐसे ही यूजफुल और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए आज ही हमारे चैनल ई कुंजी को फ्री सब्सक्राइब कीजिए।